अरे भाई भाई भाई, इतने सारे गाड़ियों में से तो मैं पहचान ही नहीं पाऊंगा कि कौन सी गाड़ी चोर चुरा के ले जा रहा है। लेकिन चलो फिर भी देखते हैं कि मैं पहचान पता हूं या नहीं। दोस्त, मुझे तो लगता है यही वाली गाड़ी चोर चुरा कर ले जा रहा है, लेकिन उसे देखने से बेटा, मुझे देखकर इग्नोर मत करना। इस बार एग्जाम में जो भी पास होना चाहता है मैं पास कर दूंगी, लेकिन मेरा भी एक काम करना होगा। तुम्हें इस वीडियो को एक लाइक और चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और अपने 5 सच्चे मित्र को शेयर करना होगा और जाते जाते कमेंट में सरस्वती माम लिख दो। अरे इसका तो पकौड़ा बन गया।